नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निखिल सोनी। आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल रतन हार्डवेयर एंड फिटिंग्स में। इस चैनल में आपको हार्डवेयर से संबंधित विभिन्न प्रकार की जानकारी देखने को मिलेगी। इस चैनल में आप गार्डन पाइप, तसले, नल, प्लास्टिक के नल, सीट, वाटरप्रूफिंग, केमिकल, डॉक्टर फिक्सेड वगैरह आदि और भी सब अन्य जानकारियां भी आपको इस चैनल के माध्यम से विभिन्न प्रकार की जानकारी देखने को मिलेगी।